everybody, welcome to the channel. I'm Mitali and today, as you might have seen on the title of the video, it is going to be the Q&A number 2. So I uploaded a story yesterday regarding the Q&A to drop your questions there, and I got a bunch of questions and I've selected the top 15 most asked questions which I'll be answering today in this video. So let's go. ओके सो जनरल इन्फॉर्मेशन फर्स्ट. पहले क्वेश्चन में बहुत सारे लोग मुझसे पूछते हैं माई 10th परसेंटेज, माई 12th परसेंटेज. सो आई वॉन्ट टू टेल यू दैट आई स्कोर्ड 96.8% इन ICSE 10th एंड आई स्कोर्ड 97.2% इन CBSE 12th. The second most asked question, because I've not mentioned it here on YouTube much, that which college have I got? So I've got Maulana Azad Medical College, New Delhi. Third, very very frequently asked questions, ki AIIMS kyun nahi mila ya AIIMS kyun nahi liya. So I want to tell you that AIIMS kyun nahi liya is not a question for me. AIIMS kyun nahi mila is definitely a question. AIIMS isliye nahi mila cause in unreserved category there are 49 seats through All India Quota in AIIMS, and this year AIIMS closed at All India rank 51 from AIQ, and I had a rank of 68, which is why mujhe AIIMS nahi mila. I obviously filled AIIMS but I couldn't get it. Another very frequently asked question is what people say that aapko AIIMS nahi mila to kya aapko bura lagta hai is cheez ka, if it was your dream college or what was your dream college before you got Maulana Azad. So I want to say that like every other NEET aspirant, even I aspired of getting into AIIMS while I was preparing for NEET, but and also after the result, when I firstly saw my rank, it was 68, the first instinct that I had was ki yaar AIIMS nahi milega. I wasn't happy at that moment with my double digit rank, but I was sad at the fact ki yaar AIIMS nahi milega. But then I introspected the situation. Maine apne aap ko question kiya ki kya meri preparation mein aisi koi kami thi ya kya mujhe lagta hai ki main thoda aur padh leti to mujhe AIIMS mil jata, ya you know, was there any kind of kami from my side? Aur mujhe laga ki nahi yaar, I did my best, all that I could do, and this is what I've got, and I'm very very happy now with it. I'm very happy to be a Malanian. I'm very satisfied and I'm very proud. Another question comes that how do you manage your studies and YouTube together? So let me tell you that I'm doing YouTube as of now, you know, but after NEET, after like giving NEET only, uske baad se I've not done anything like studies. Tab se abhi tak koi studies hai nahi, because abhi tak college bhi start nahi hua hai, so I've also not started reading the books of MBBS first year. And as and when college se information aati hai reopening ki aur colleges reopen hote hain, I am planning ki main tabhi se apni study start karun. So right now, as I don't have anything else to do, I don't have my studies, is why I'm doing YouTube. Once my studies begin, then I'll have to see that if I'm being able to manage both the things together or no. Okay, another very interesting question that everybody asks me almost is about my distractions. How did I manage that, you know, watching series and all such things, or did I have smartphone in my preparation or no? So I just want to say that if you're dedicated enough now for something, for some your goal, no distraction can pull you down, firstly. Secondly, if I talk about my usage of smartphone, my father told me this particular line few years back. He told me ki kabhi bhi na bandishon mein rehkar padhai nahi hoti hai. So what he told was ki agar hum tumhe restrict kare ki hum tumhe quota jane mein smartphone nahi allow kare, and then we expect ki tum bahut acche se padh lo, so that isn't possible and that isn't a thing that should be done. मैंने कोटा जाने से पहले अपने पेरेंट्स को बहुत क्लियरली बोला था दैट आई वॉन्ट टू टेक अ स्मार्टफोन विथ मी, बिकॉज बिना स्मार्टफोन के आई वोंट बी एबल टू सर्वाइव. मैं अपना एंटरटेनमेंट नहीं कर पाऊँगी तो मैं पढ़ भी नहीं पाऊँगी. सो आई टुक अप अ स्मार्टफोन विद मी. मेरे पूरे 2 साल के प्रेपरेशन में, 2.5 साल के प्रेपरेशन में मेरे पास स्मार्टफोन था एंड आई यूज्ड इट.
बट ऐसा नहीं है दैट आई मिसयूज्ड इट, आई यूज्ड इट. मैंने उसे अपनी पढ़ाई के लिए भी यूज़ किया है, अपने डाउट्स क्लियरिंग के लिए भी यूज़ किया है, बट अपने एंटरटेनमेंट के लिए भी यूज़ किया है. आई यूज़ टू वॉच फन वीडियोज़ ऑन यूट्यूब, स्टैंड अप कॉमेडीज़ देखती थी मैं यूट्यूब पर, मुझे बहुत पसंद था देखना. उसके अलावा नॉर्मल वीडियोज़, फ़न फिल्टर कॉपी एंड यू नो थोड़ी बहुत सीरीज़ भी देखी है मैंने यूट्यूब पर, ऐसी बात नहीं है, इन माई प्रेपरेशन. बट या आई नेवर मेड इट अ हैबिट. मतलब मैंने कभी ये नहीं किया कि मैं बिल्कुल ही नेटफ्लिक्स सीरीज़ देखने बैठ जाऊँ ताकि यू नो आई गेट डिस्ट्रैक्टेड. मैंने वो नहीं किया, आई रिस्ट्रिक्टेड माई सेल्फ फ्रॉम डूइंग दैट बिकॉज उस पर्टिकुलर टाइम पे मेरी पढ़ाई वॉज अ मेजर प्रायोरिटी. नेक्स्ट वेरी वेरी फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन इज़ अबाउट कंसिस्टेंसी, कॉन्सेंट्रेशन एंड डिसिप्लिन. हाउ डिड यू मेंटेन दैट? हाउ डिड यू यू नो कैरी इट फॉरवर्ड फ्रॉम द फर्स्ट डे ऑफ 11th टिल the last day of NEET? Look, all I want to say is that in my 2 years of preparation, I had decided ki mujhe na apne aap ko prove karna hai, not to the world but to myself. I wanted to prove that agar main kisi ek particular goal ke liye ad jaun to main use achieve karke hi rahungi. And it not goes for me only, it goes for everybody, that agar tum apne kisi ek goal ke liye itne zyada focused ho, itne zyada dedicated ho, you will achieve it anyway. No, nothing can stop you from doing that. To agar tum already itna ade ho na ki tumhe wo cheez achieve karni hai, कोई भी डिस्ट्रैक्शन कह लो या कोई भी और चीज़ तुम्हें पुल डाउन नहीं कर सकती है, देन दैट कंसिस्टेंसी, दैट फोकस, दैट डिसिप्लिन, दैट कॉन्सेंट्रेशन, इट कम्स अलोंग. वो सब अपने आप आता है एंड देन यू हैव दैट इनर फायर कि हाँ मुझे करना है एंड नथिंग एल्स कैन स्टॉप मी फ्रॉम इट. नेक्स्ट क्वेश्चन इज़ वॉट इज़ द रीज़न ऑफ मी बींग मोटिवेटेड ऑल द टाइम्स? तो फर्स्टली आई वॉन्ट टू से दैट आई वॉजेंट मोटिवेटेड ऑल द टाइम्स. देर वर अ लॉट ऑफ टाइम्स इन माई प्रेपरेशन जब मैं खुद डीमोटिवेटेड फील करती थी, जब मुझे लगता था दैट यू नो आई हैव लॉस्ट एवरी थिंग, अब मैं क्या करूँगी टाइप ऑफ थिंग्स. बट दोज वर द टाइम्स जब मैं अपने आप को ये चीज़ें याद दिलाती थी, रियलाइज़ करवाती थी कि मैं यहाँ पर क्यों हूँ, वाई डिड आई इवन स्टार्ट माई प्रेपरेशन, वाई एम आई इवन डूइंग माई प्रेपरेशन. मैं अपने आप को रिमाइंड कराती थी, जैसे कि मैंने कहा दैट आई वॉन्टेड टू प्रूव माई सेल्फ नॉट टू द वर्ल्ड बट टू माई सेल्फ. मुझे अपने आप को ये याद दिलाना था दैट आई हैव टू डू दिस थिंग, आई हैव टू अचीव दिस थिंग, क्योंकि मैंने अगर अपनी प्रेपरेशन स्टार्ट की है तो एंड भी मैं ही करूँगी एंड एट अ वेरी गुड नोट. ऐसे नहीं कि डिससेटिस्फाई होके यू नो गिव अप करके चली गई, वो नहीं करना था. That is the thing that always kept me motivated. मेरे parents ने मेरे 2 साल के preparation में मुझसे कितनी बार कहा था, जब वो मुझे देखते थे demotivated, वो मुझे कहते थे छोड़ो कोटा, come back to Agra and यहाँ पर कोई local coaching कर लेना and yeah, passing मतलब selection marks तो आ ही जाएंगे. But I was the one who was like, नहीं, मैं यहाँ से ऐसे give up करके तो नहीं जा सकती. If I've started my preparation here, I'll end it here and I'll end it on a very good note. Okay, another question is that apart from homesickness and food, what are the other hardships that I faced in Kota? I would say that yeah, these are a very big hardships of homesickness and food. But iske alawa, there is a sense of you know, mere liye padhai bahut suddenly change ho gayi thi 10th से 11th में, क्योंकि मैं 10th तक इतना ज़्यादा नहीं पढ़ती थी. मैंने दिन का 2-3 घंटा मुश्किल से. तो दिस वॉज़ अ वेरी बिग चेंज एंड अ वेरी बिग यू नो डिफ़िकल्टी कह लो, क्योंकि मुझे 3 घंटे से 6 घंटे का ट्रांजिशन करने में थोड़ा मुश्किल हुआ था, और वो भी उस चीज़ को कंसिस्टेंटली करना. ऐसे नहीं कि कोई तुम्हें ब्रेक्स मिल रहे हैं या कुछ, आई हैड टू डू इट ऑल कंसिस्टेंटली. तो एक चीज़ वो थी. उसके अलावा आई वुड से दैट बिकॉज मैंने अपनी सोशल लाइफ को बिल्कुल ख़त्म कर लिया था, नो मच फ्रेंड्स एंड ऑल, तो उस चीज़ को यू नो हैंडल करने में, उस चीज़ को एक्चुअली रियलाइज़ करने में और उस चीज़ को यू नो अपने अंदर अब्जॉर्ब करने में कि हाँ आई डोंट हैव अ सोशल लाइफ एंड आई डोंट हैव मच फ्रेंड्स, वो लोनलीनेस कभी कभार बहुत ज़्यादा अफेक्ट करती थी, कभी कभार बहुत ज़्यादा बुरा लगता था दैट आई एम वेरी अलोन. तो दीज आर अ फ्यू थिंग्स जो मुझे बहुत तो खटकती थी जब मैं अपनी प्रेपरेशन कर रही थी. द नेक्स्ट क्वेश्चन इज़ अबाउट गोइंग आउट, दैट हाउ मेनी टाइम्स इन माई प्रेपरेशन डिड आई गो आउट. एक्चुअली
I would say that going out was, yeah, a rare event, definitely. But not even very rare, I would say that, जैसे कि मैंने अपने एक वीडियो में पहले भी बोला था that almost every monthly test or every alternate monthly test मैं एक movie के लिए ज़रूर जाती थी because every month my mom used to visit me in Kota. तो when she used to visit me, she obviously used to take me somewhere out. या मतलब एक घंटे के लिए से ही, दो घंटे के लिए से ही वो मुझे कहीं बाहर लेकर जाती थी. अपार्ट फ्रॉम दैट आई यूज़ टू गो आउट विद माई फ्रेंड्स ऑल्सो. तो महीने में एक या दो आउटिंग्स तो हो जाती थी. नेक्स्ट क्वेश्चन इज़ अबाउट टैकलिंग द डिफ़िकल्ट टॉपिक्स, द थिंग्स दैट आई फेल्ट वर डिफ़िकल्ट टू मी एंड द थिंग्स दैट आई डिडंट लाइक. मुझे ऐसा लगता है दैट आई नेवर कैटेगराइज्ड अ पर्टिकुलर टॉपिक टू बी ईजी, मीडियम और टफ फॉर मी. मैंने हर टॉपिक को, जो भी चैप्टर मेरे सामने आया, आई हैव टेकन इट एज ऑन अ सेम लेवल कि हाँ, दिस इज़ अ न्यू चैप्टर एंड आई टुक इट ऑन अ सेम लेवल ऑन एवरी चैप्टर. सेकेंडली आई वुड से दैट अगर कोई चैप्टर मुझे जेन्युइनली काफ़ी डिफिकल्ट लगता है आफ्टर रीडिंग, बिकॉज मुझे जितना याद है रोटेशनल मैकेनिक्स वॉज अ पर्टिकुलर चैप्टर जो मुझे बहुत गंदा लगता था वाइल प्रिपेयरिंग, तो बट आई नेवर टुक इट एज गिविंग अप कि यार चलो छोड़ो, इसे छोड़ देती हूँ एंड आई डू अदर चैप्टर्स ऑफ माइंड. मैंने ऐसा कभी नहीं किया. वट आई डिड वॉज आई ऑलवेज टुक इट एज अ चैलेंज कि नहीं, अगर ये चैप्टर मुझे डिफ़िकल्ट लगता है आई विल प्रैक्टिस इट मोर टाइम्स. मैं इसको और ज़्यादा टाइम दूँगी, इसके और ज़्यादा सवाल करूँगी एंड आई विल मेक श्योर आई विल प्रैक्टिस तब तक जब तक ये चैप्टर मुझे ईजी एकदम स्मूदली ना होने लग जाए. सो दैट इज़ द थिंग, तुम अपनी डिफ़िकल्टीज़ को प्रॉब्लम्स की तरह नहीं, चैलेंजेस की तरह लो एंड टेक इट ऑन योर ईगो कि नहीं, अब तो मुझे ये चैप्टर करके ही रहना है, करके ही मानना है. दैट इज़ हाउ यू कैन टैकल देम. ओके, नाउ दिस इज़ एक्चुअली द मोस्ट फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन जो मुझे इस क्वेश्चनेयर में सबसे ज़्यादा मिला है, दैट अब नीट के लिए अगर 4 महीने बचे हैं तो क्या 4 महीने के प्रेपरेशन में हम 600 प्लस स्कोर कर सकते हैं, 680 प्लस स्कोर कर सकते हैं, क्या हम इतनी प्रेपरेशन में एम्स दिल्ली जा सकते हैं, क्या मैं आज से प्रेपरेशन करूँ तो मेरा कुछ हो सकता है, क्या मेरा सिलेक्शन हो सकता है, स्टफ स्टफ स्टफ. सी, पहली चीज़, आई एम नोबडी, एब्सोल्यूटली नोबडी टू टेल यू कि अगर तुम आज से स्टार्ट करते हो तो तुम्हारा कुछ हो सकता है या नहीं, ठीक है. Because I am just a person who's here to tell you my experiences and the things that I did. ठीक है, उसके अलावा तुम्हें, अगर तुम आज से प्रेपरेशन स्टार्ट कर रहे हो, तुम अगर नीट के एक महीना पहले से, हफ्ता भर पहले से प्रेपरेशन स्टार्ट कर रहे हो, तो तुम जितना प्रिपेयर कर रहे हो, हैव कॉन्फिडेंस ऑन योर सेल्फ. क्योंकि ये वाली जो चीज़ होती है ना कि तुम किसी और से जाके पूछ रहे हो कि क्या अगर हम आज से प्रेपरेशन करें तो हमारा हो जाएगा, दिस शोज़ लैक ऑफ कॉन्फिडेंस ऑन योर सेल्फ. इसका मतलब है कि तुम्हें अपनी प्रेपरेशन पे और अपनी पढ़ाई पे अभी तक इतना कॉन्फिडेंस ही नहीं है, राइट. अगर मान लो मैं तुमसे ये भी बोल देती हूँ कि हाँ तुम कर लोगे, हाँ तुम्हारा सिलेक्शन हो जाएगा या हाँ तुम्हें 600 प्लस मिल जाएगा, बट तुम उसके बाद उतनी मेहनत ही नहीं करते, तो क्या एक्चुअली हो पाएगा? या मैं मना कर दूँ कि नहीं नहीं तुम्हारा नहीं हो पाएगा, तो क्या तुम पढ़ाई छोड़ दोगे? नहीं ना. What are your goals? तुम्हें उन पर काम करना है. ऐसा कहीं पर भी नहीं लिखा है, कहीं कोई रूल बुक नहीं बनी हुई है कि एम्स दिल्ली जाने के लिए हमें 4 महीना पहले से तो प्रेपरेशन स्टार्ट करनी करनी पड़ेगी या हमें 2 साल से प्रेपरेशन करनी करनी पड़ेगी. अगर 2 साल में प्रिपेयर नहीं किया तो एम्स दिल्ली तो तुम जा ही नहीं सकते. कोई ऐसी बुक नहीं बनी है जिसमें ये रूल्स मैंशनड हों. एंड यू नो, विनर्स मेक देयर ओन रूल्स, दे मेक देयर ओन एग्जाम्पल्स, दे सेट देयर ओन एग्जाम्पल्स. इसलिए तुम अपनी जर्नी पर कॉन्सेंट्रेट करो. एवरी पर्सन हैज़ अ यूनिक जर्नी, राइट. तुम अपनी जर्नी पर कॉन्सेंट्रेट करो. डोंट आस्क एनीबडी एल्स कि मैं अब से प्रिपेयर कर रहा हूँ तो क्या मेरा हो पाएगा या नहीं, ऑनेस्टली. बिकॉज ना तो कोई इंसान तुम्हें करेक्ट प्रिडिक्शन दे सकता है, ना ही कोई तुम्हारी जगह तुम्हारे लिए प्रिपेयर कर सकता है. इट्स ऑल यू who has to put in those efforts and who will actually earn from those efforts later after the result. Isliye do your best and leave the rest. Okay, so the last question for today is that ki why did I restrict myself from making friends back there in Kota. To see, first of all what I want to say is ki friends are definitely good
for yourself. But sometimes for your preparation, for your studies, friends can even be distractions. और उस पर्टिकुलर टाइम पे इन माई प्रेपरेशन मैं कोई डिस्ट्रैक्शन नहीं चाहती थी. सेकेंडली, फ्रेंडशिप इज़ ऑलवेज टू साइडेड. यू नो, इफ़ यू एक्सपेक्ट समथिंग फ्रॉम योर फ्रेंड, इवन यू हैव टू डू दोज थिंग्स फॉर योर फ्रेंड इन रिटर्न. मैं उस टाइम पे अपने आप को इतना केपेबल नहीं मानती थी कि मैं अपने फ्रेंड्स के लिए, जिनको भी मैं फ्रेंड्स बनाऊँ, उनके लिए मैं उतने एफर्ट्स उस फ्रेंडशिप में डाल पाऊँ, बिकॉज आई वॉज ऑब्वियसली बिजी इन माई प्रेपरेशन. और उस पॉइंट ऑफ टाइम पे मेरी प्रेपरेशन वॉज अ बिग प्रायोरिटी फॉर मी. तो मुझे ऐसा लगा कि यू नो, राइट नाउ आई शुड प्रायोरिटाइज दिस. फ्रेंड्स बनाने के लिए आई विल गेट अ लॉट ऑफ टाइम इन द फ्यूचर. बट ऐसा भी नहीं है दैट आई एब्सोल्यूटली हैड नो फ्रेंड्स. आई हैड पीपल इन माई लाइफ, आई हैड फ्रेंड्स जिनसे मैं अपने डाउट्स डिस्कस करती थी, या मैं यू नो, वी यूज़ टू डिस्कस क्वेश्चंस एंड टू स्टडी रिलेटेड थिंग्स. उसके अलावा यू नो, इनफॉर्मल फ्रेंड्स इतने ज़्यादा मैंने नहीं बनाए थे, एंड दैट इज़ लाइक माई पर्सनल चॉइस. ओके, सो दीज वर माई आंसर्स टू योर क्वेश्चंस. लास्टली, व्हाट आई ऑलवेज से इज दैट कि देखो, व्हाट एवर आई आंसर्ड, व्हाट एवर आई टोल्ड वॉज एब्सोल्यूटली व्हाट आई डिड. इट इज़ नॉट नेसेसरी कि जो मेरे लिए फिट हुआ वो तुम्हारे लिए भी फिट हो. इसलिए जो चीज़ें अच्छी लगे इस वीडियो में से, मेरे मैसेजेस में से, हैव दैट इन योर स्केड्यूल, इन योर प्रेपरेशन. एंड जो चीज़ें तुम्हें लगता है तुम्हारे लिए फिट नहीं बैठती हैं, इग्नोर दैम. एंड या, थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो. दिस वॉज इट फ्रॉम माई साइड, एंड आई विल सी यू अगेन वेरी वेरी सून ऑन द चैनल विद मोर नीड रिलेटेड एंड फन कॉन्टेंट. Till then, stay safe, stay happy, bye-bye.